मौत की आगोश में जब थक कर सो जाती है माँ, मौत की आगोश में जब थक कर सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर थोड़ा सुकून पा जाती है माँ। प्यार कहते हैं किसे और ममता क्या चीज है, अरे प्यार कहते हैं किसे और ममता क्या चीज है, कोई उन बच्चों से पूछे जिनकी मर जाती है माँ।